देखिए चचा को खांसी बहुत आ रही है और जितना वो खांसी से परेशान है उससे ज़्यादा उनका लड़का परेशान है। अरे बप्पा कहा तू इतना खासा तो एकदम से धाए धाए आए हुए उड़ा खांसी आ रही है। सारे तो जानते हैं हमारा तबीयत खराब है तो खांसी नहीं आई रे। और एक काम कर हमरे बहुत तेज झाड़ा लाग है तनी ले चल हमें झाड़ा पियाला तो। अच्छा चलो चलो चलो। अरे वो कहाँ चला गए हो यार उतर। ये वो कहाँ चला गए हो यार निकलो तू तो धाए धाए उड़ाता हो। चलो चलो झाड़ा पिया लेके आए इसको लेटरिंग कराने। चलो चलो जल्दी तू। अरे अब तो ना खास ने कहूँ उड़ी जा वो छोड़ दो। हाँ बैठो बेचारा उछल जाता है। ये यार ये तो वहाँ पहुँच गए पता नहीं कैसा है। अरे अब कैसे जाइए आना है। रुका रहे वहीं खाते हो ना एक बार ना अब खाते हो। लेटरिंग कराने ले जा रहा है। अरे अब तो ना खास ने कहूँ उड़ी जा आजा भी हो उड़ी। ओहो वहाँ कब गया हो। बेचारा ये अब कहाँ गए बाबू। अरे यार कर रहा है लेकिन उसको खांसी आ जाती है। अरे मर ना जाए बाबा। आगे ना आगे बार चलो। बाय बाय टाटा गुड बाय गया पकड़ लिया। मजा आया।